اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل أبي علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجده في بطني ضعفا فقلت لأعيذك أعيذك بالله يبتاه من ضعفي فقال يا فاطمة ائتني بالكسرى اليماني وقتيني به فأعطيته بالكسرى اليماني وقطعته به وصرته انظر اليه واذا وجهه يتلالا كانه البدر في ليله تمامه وكماله فما كانت الا ساعته واذا هم بولدي الحسن قد اقبل قال السلام عليك يا اماه فقلت عليك السلام يا قره عيني وثمرات فؤادي فقال يا اماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك طهت الكساء فقبل الحسن نعم الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذنني أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك يا السلام يا ولدي وصاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت الا ساعته واذا بلغ بولدي الحسين قد اقبل وقال السلام عليك يا اماه فقلت عليك السلام يا ولدي يا قره عيني وثمرات فؤادي فقال لي يا اماه اني اشم عندك رائحه طيبه كانها رائحه جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك طهت الكساء فدني الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي وشافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأخبر عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبو الحسن ويا أمير المؤمنين وقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأخبر علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي يا وصي وخليفتي وصاحب البغي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أعطيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا بتاه يا رسول الله يا تأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء وقال عليك السلام يا بنتي ويا بعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء فأخذ بي أبي رسول الله بطرف الكساء وأومئه بيدي اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لعمهم لعمي ودمهم دمي يلمني ما يلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحباهم إنهم مني وأنا منهم واجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب قدهم وغشا وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد
فقال الله عز وجل يا ملائكتي سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مرحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبتي هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبريل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعادن الرحص الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعالوها وبنوها. اللهم صل على محمد. وقال جبريل يا ربي أتعرضين أحببت إلى العرب لأكون معهم صادقا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فدخلت الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي العالى يقرأك السلام ويخص بالتحية والإكرام ويقول لك بعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مرهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا بأجلكم ومحبتكم كما قد أذن لي أن أدخل معكم فحالك أبن لي يا رسول الله. فقالهم رسول الله عليه السلام يا من وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكساء. فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد. وقال علي بن أبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت فلهم من إله يتفرقوه. فقال عليهم إذا والله بقرنا وفاض شيعتنا رب الكعبة. فقال نبيه الطانيان يا علي والذي بقاثني بالحق نبيا واحتفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل العرب وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا فرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي نظام الله فقدنا وصعدنا وكذلك شيعتنا فاضروا وصعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فاتحة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा शायद ख्याल आया है बाजार शाम का यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा।
زینب کے تھے یہ بین مدینے چلو حسین زینب کے تھے یہ بین مدینے چلو حسین کوفہ ہمارے رہنے کے قابل نہیں رہا یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ سجاد بین کرتے ہیں دادا ہیں خوش نصیب سجاد بین کرتے ہیں دادا ہیں خوش نصیب بیٹوں نے مل کے باپ کو غسل و کفن دیا یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ پہلا یہ امتحان ہے غازی کے صبر کا پہلا یہ امتحان ہے غازی کے صبر کا عباس چپ ہے سامنے قاتل ہے باپ کا یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ زینب نہ رو ابھی مجھے آ جائے گا سکون زینب نہ رو ابھی مجھے آ جائے گا سکون رومال لا کے باندھ دو سر پر بتول کا یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ ایک بی بی چل رہی ہے جنازے کے ساتھ ساتھ ایک بی بی چل رہی ہے جنازے کے ساتھ ساتھ لگتا ہے قبر چھوڑ کے
زینب کو مرتضی یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضی ہائے مولا کیوں خاک آپ نے ڈالی ہے زخم پر مولا کیوں خاک آپ نے ڈالی ہے زخم پر کیا یاد آ گئی ہے مسلے پہ کربلا یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضی یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضی ہائے دربار شام جاؤں گا زینب میں تیرے ساتھ دربار شام جاؤں گا زینب میں تیرے ساتھ اکبر یہ کہہ کے ہو گئے خاموش مرتضی یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضی اللہم صلی علی محمد و آل محمد و انشل فرجہم وصف علی رقام جو کیے جا رہا ہوں میں وصف علی رقام جو کیے جا رہا ہوں میں کفارہ گناہ دیے جا رہا ہوں میں وصف علی رقام جو کیے جا رہا ہوں میں دستے گناہ سے دامنے دل چاک چاک ہے دستے گناہ سے دامنے دل چاک چاک ہے اشکوں کے تار لے کیسی ہے جا رہا ہوں میں وصف علی رقام جو کیے جا رہا ہوں میں روشن ہے دل میں آتش عشق ابو تراب دام
तर को आँच दिए जा रहा हूँ मैं। वस्फे अली रकाम जो किए जा रहा हूँ मैं। गर सद हजार मुश्किलें आए तो क्या खतर, गर सद हजार मुश्किलें आए तो क्या खतर। मुश्किल कुशा का नाम लिए जा रहा हूँ मैं। वस्फे अली रकाम जो किए जा रहा हूँ मैं। जायर हो कैसे नशाए सहबाए हो बेदी, चौदह पिला रहे हैं पिए जा रहा हूँ मैं। वस्फे अली रकाम जो किए जा रहा हूँ मैं। हक गो रसूल है, हक गो इशरते उल्फते आले रसूल है। बातिल का पर्दा चाक किए जा रहा, वस्फे अली रकाम जो किए जा रहा हूँ मैं। दुनिया से कुछ भी ज़्यादे सफर ले सका न साथ, दुनिया से कुछ भी ज़्यादे सफर ले सका न साथ। दागे गमे हुसैन लिए जा रहा हूँ मैं। वस्फे अली रकाम जो किए जा रहा हूँ मैं। जाहिद सुना है नज़मे आएंगे मुर्तज़ा, जाहिद सुना है नज़मे आएंगे मुर्तज़ा। यूं मौत की खुशी में जिए जा रहा हूँ मैं। यूं मौत की खुशी में जिए जा रहा
वस्फ़े अली रकाम जो किए जा रहा हूँ मैं, कफ़ारे गुनाह दिए जा रहा हूँ मैं, वस्फ़े अली रकाम जो محمد علی محمد صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد بولی زینب اٹھو امداد کو آؤ آباد بولی زینب اٹھو امداد کو آؤ آباد زیبا ہوتا ہے میرا بھائی بچاؤ آباد زیبا ہوتا भाई बचाओ अब्बास, बोली ज़ैनब सर तो है शाह का अब सजदे खालिक में झुका, सर तो है शाह का अब सजदे खालिक में झुका, हाथ से शम्र के खंजर को छुड़ाओ छुड़ाओ अब्बास, बोली ज़ैनब उठो अब सकीना पार, यतीमी का सितम टूट गया अब सकीना पार, यतीमी का सितम टूट गया अब तरस खाओ कले जैसे लगाओ अब्बास, अब तरस खाओ कले जैसे लगाओ खैमों में लगाने चले आए हैं अदू, आग खैमों में लगाने चले आए हैं अदू, गश में है आबे देवी मार जगाओ अब्बास, वश में है आबे देवी मार जगाओ अब्बास, बोली ज़ैनब जोरदार ज़हरा की थी मेरे सर पर, जोरदा हज़रते
जहरा की थी मेरे सर पर, पूरे दाशे मृने छी नी है दिलाओ दमे इंतकाले इतना नहीं
नहीं कोई के गिरो तो समान, इतना नहीं कोई के गिरो तो समान ले पिसर जा पड़ी नजर चिल्लाए दिल को ताम के सुल्तान बैरोबार सोते हो क्या धरे हुए रुखसार खाक पर अकबर उठो के घोड़े से गिरताया पिदर बोले पिदर को नींद में कुर्बान आके आओ नमाज़े असर पढ़ो सात बार नमाज़े असर पढ़ो सात बार के अब्बासे नंदार तड़ाई से उठ के आओ हकीता है कल्ब जर है सब जिगर के घाव छिड़को मेरी जरा पजो पानी कहीं से पाओ चलते हुए अदा के मुसाफिर से मिलते जा गफलत की तुमको नींद शबीर क्या करे मेरी तरह किसी को ना बेकस खुदा करे मेरी तरह किसी को ना बेकस खुदा करे चिल्लाया फौज को पिसरे साधना बेकार लोगे लो सहन को सब मिलके एक बार पलटे परे सवारों के लेकर रिसालदार दो गोल बांधे आए कमादार दस हजार अफगनों में तेगों में भालों में गिर गए बेकस हुसैन बचियो वालों में गिर गए बेकस हुसैन बचियो वालों में गिर गए जाना हजार है तीरों से सदर पाक को छाना हजार है शानी थे नावकों का निशाना हजार है मजलूम का वो बचिया खाना हजार है टूटे थे सब रसूल के प्यारे क्या वक्त पड़ गया था तुम्हारे उसे क्या वक्त पड़ गया था तुम्हारे उसे गिरते हैं आपको संभाले कोई नहीं सीने से कौन थी निकाले कोई नहीं सब मर चुके जाने वाले कोई नहीं सब मर चुके जाने वाले कोई नहीं बेजान पड़े हैं गोद के पाले कोई नहीं बेकस आतुरे सिपाही अधू का है वो जिसका देखते है वो प्यास लहू का है जिसका देखते है वो प्यास लहू का है जान जाके खैमों में बेवों को दी खबर है मेरे पूजा देगा करता इतन से सर बिस्तर से उठ के गिर पड़े सजादे नौहगर खेमे से निकली बीबी बच्चों को छोड़ कर तातार्श हजरते जैनाब के बैं से गिर गिर के दौड़ दी थी मेलू से गिर गिर के दौड़ दी थी मेलू से भाई किस तरह लूटी हुई
कमाई है किस तरह दरिया किधर है खून किस तरह दरिया किधर है खून किस तरह सोने की जाओ से ने पाए के रास्ता दे जमी के फलक की सताई हो मैं अपने प्यारे भाई से मिलने को आई हूँ मैं अपने प्यारे भाई से मिलने को आई हूँ शके कराने की जो आने लगी सदा दौड़ी उधर नबी की नवासी बरे न पा देखा बहन ने कटे हुए भाई का गला देखा बहन ने कटे हुए भाई का गला हाथों पे हाथ रखे गिरी मिंत मोड़ तो से कलेजा पड़ गया जहरा की जाई का उठी तो देखा नैजे पसार अपने भाई का उठी तो देखा नैजे पसार अपने भाई का ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين مصداق طه وياسين العبد المؤيد ورسول المسند المصطفى الأمجد محمود الأحمد أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما للوالي الولي سيد الرزي امام المسيح الحاكم من السجلي مظهر العجائب ومظهر الغرائب اسد الله الغالب غالب على كل غالب مطلوب كل طالب امام المشارق والمغارب مولانا مولى الصخلين ابي الحسن ابي المؤمنين علي بن ابي طالب اللهم صل على محمد وعلى محمد لعنة الله على اعدائه اجمعين اما بعد قال الله سبحانه تبارك وتعالى قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقه الموت انما توفون اجركم يوم القيامه ومن زوديها عن النار ادخل الجنه فقد فاز والحياه الدنيا الا متاع الغرور سلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد خالق الكائنات اپنی کتاب مظلمہ میں اپنے کلام بلاغت نظام شاہ فرماتا ہے کہ عرضی حیات کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے کلو نفس ذائقہ موت اور پھر کہا انما توفون اجرکم یوم القیامہ بے شک ہم تمہیں قیامت کے دن تمہارے کیے کا بھرپور بدلہ دیں گے ومن زودیہ عن النار ادخل الجنہ فقد فاز حقیقت میں کامیاب تو وہی ہے کامران تو وہی ہے جو روز قیامت ہمارے عذاب سے ہٹا لیا جائے اور جنت داخل کیا جائے مول حیات دنیا الا متاع غرور یہ دنیا کیا ہے یہ خواب کے سوا کچھ نہیں ہے حقیقت ہے تو آخرت زندگی ہے یہ آیت مبارکہ سورہ آل عمران کی 125 آیت ہے جس کو میں نے ہمیشہ اس آل ثواب کے مجالس کے لیے سلنامہ کلام قرار دیا ہے یہ تمام چیزیں پروردگار عالم نے اس آیت مبارک میں سمیٹ کے رکھ دی ہے ہر چیز کا ذکر اس میں موجود ہے ابتدا کا بھی ہے انتہا کا بھی ہے زندگی کا بھی ہے موت کا بھی ہے آخرت کا بھی ہے اور زندگی کے حالات کا بھی ہے انسان کی پوری منزلیں اس میں شامل کر لی گئی ہیں ابتدا سے انتہا تک اس لیے ابتدا جو ہو رہی ہے موت کے تذکرے سے ہو رہی ہے کل نفس ذائقۃ الموت ظاہر کی آیت مبارکہ وہ ہے جو ہر ایک کے اذہان میں ہے ہر ایک کے مشاہدے میں ہے ہر کوئی جانتا ہے ہر ایک علم میں ہے کل نفس ذائقۃ الموت کہ کوئی بھی جو بھی حیات ہے دنیا میں آیا ہے اسے ایک نہ ایک دن تو موت کا سامنا ہے کسی کے لیے فرار نہیں ہے کسی کے لیے استثناء نہیں ہے کسی کے لیے معاف نہیں ہے یہ حتمی ختم پروردگار کا ہے پھر یہ ایسی بات ہے کہ جہاں پر انسان جب انکار کرنے پہ آتا ہے تو کئی چیزوں کا انکار کر دیتا ہے لیکن موت ایسی حقیقت ہے جس سے انکار ممکن ہے نہ فرار ممکن ہے اس لیے دنیا کی سب سے کوئی یقینی اگر شے ہے تو موت ہے جیسا کہ مولا کہنے فرمایا
कि दुनिया में सबसे यकीनी शय अगर है तो मौत है, इसलिए कि मौत एक हकीकत है और ज़ाहिर है कि मौत भी खालिक अल्लाह की तरफ से मखलूक है, हयात भी मखलूक है, अल्लाह ने मौत हयात खल्क़ किया है, इसलिए इससे कोई इनकार भी नहीं कर सकता, इससे फरार है। और ये हकीकत है मौत की, हर एक को सामना है, हर एक को सबका है, हर एक को इस मंजिल से गुजरना है। लेकिन हकीकत में देखा जाए तो मौत कोई खौफनाक चीज़ नहीं है, कोई हैबत के इंसान के लिए खौफजदा होने की शय नहीं है, बल्कि मौत तो इंसान के लिए राहत का सबब है, सुकून का सबब है, चैन का सबब है। और यूँ कि मौत क्या है, एक दरवाज़ा है, एक पुल है, एक जो है वसीला है जो इंसान आलम फ़ानी से आलम फ़ानी में आखिरी में कदम रखता है और मुसीबतों से, आराम से, परेशानियों से, हंगाम से नजात पाकर सुकून के मुकाम पर पहुँचता है, आरजी ज़िंदगी से जाके दायमी ज़िंदगी को हासिल करता है। ना मौत क्या है, इंसान को पैगाम जावेदानी देती है, इंसान को हयात जावेदानी का पैगाम देती है। हकीकत मौत यही है। दूसरे रुख से सोचा जाए तो देखिए, इंसान के लिए मौत एक राहत का मुकाम इसलिए भी है कि इंसान जो है ज़िंदगी में जिसकी मोहब्बत में तड़पता है, जिसकी याद हमेशा दिल में रहती है, जिसका जिक्र करता है, जिसके जवान में जाने की तमन्ना होती है, तो मौत उसे मौका फराहम करती है। इसलिए कि मौत के बगैर तो जवान में नहीं जा सकता है। जहाँ पर अइम अथार से मुलाकात होगी, मौलाए कायनात की ज़ियारत होगी, तमाम चीज़ें मौत के बाद होती है। इसके साथ मौत के सिलसिले में यह भी है कि जहाँ पर मौत का जिक्र जो हुआ तो यहाँ पर फना का लफ्ज़ नहीं रखा गया है बल्कि ज़ायक़ा कहा गया है, कुल्लो लफ्ज़ ज़ायक़ा तो मौत, यानी फना नहीं है बल्कि ज़ायक़ा चखना और आगे निकल जाना। अब यहाँ पर ज़ायक़े के लिए ये देखिए कि मौत के लिए सूरतें अलग अलग हैं। मौत तो आएगी, मगर ये कि मौत हलाकत भी है, मौत इंतकाल भी है, मौत शहादत भी। मगर जो आले मोहम्मद की मौत दुनिया से जाता है, जो अली की विलायत लिया हुआ हुसैन के गम में दुनिया से जाता है, तो उसकी मौत न हलाकत है, न इंतकाल है, बल्कि शहादत है। इसलिए हुज़ूर अकरम ने इरशाद फरमाया कि मन मा ताला हुब्बे आले मोहम्मद मौत शहीदा, जो आले मोहम्मद की वो दुनिया से जाता है उसके लिए शहादत का रुतबा है। और ज़ायक़े के लिए जब शहजादे कासिम ने फरमाया करबला के मैदान में, शहजादे ने ज़ायक़ा बताया कि अहले बैत की मोहब्बत में जो दुनिया से जाता है उसके लिए मौत शीरी होती है। इसलिए मौत का ज़ायक़ा तल्ख भी होता है, शीरी भी होता है। लेकिन आले मोहम्मद की मोहब्बत में दुनिया से जाता है इंसान तो उसका ज़ायक़ा मौत का शीरी होता है। ये बात, फिर दूसरी बात ये देखिए, और ये भी मौत के सिलसिले में ये बातें भी अर्ज़ करना अर्ज़ करता हूँ मैं कि मौत ऐसी चीज़ है जो आने वाली है, मगर इसका इल्म इंसान को नहीं दिया गया। कब आएगी, किस मौके पर आएगी, कहाँ आएगी, किस मरस में आएगी नहीं जानता इंसान, किस उम्र में आएगी नहीं जानता इंसान, क्योंकि खुदा ने अपने हाथ में रखा इस इल्म को, इसलिए कि इंसान इसे कभी गाफिल ना हो, मौत से हमेशा मुतनब्बे रहे कब आ जाए। इसीलिए तो कहा जाता है, शायर ने कहा कि आहट बिना महसूस हुई ख़त्म सफ़र तक, आहट बिना महसूस हुई ख़त्म सफ़र तक, ये उम्र रमा कितना दबे पाँव चली है। इसलिए मालूम ही नहीं होता कि मौत कब आएगी। उसके साथ मौत का सामान ये है कि इंसान के लिए कि आगा अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान सौ बरस का है पल की खबर नहीं। इंसान को मालूम नहीं होता कब आना, लेकिन इंसान दुनिया में इतने अदबाब करता है, किस लम्हे में मौत आ जाए नहीं मालूम। इसलिए कहा हमेशा तैयार हो। मौके में अर्ज़ किया है कि देखिए, ये ज़िंदगी मौत से पहले की जो ज़िंदगी है, यह ज़िंदगी से इंसान मोहब्बत करता है, कभी नहीं चाहता कि दुनिया को छोड़ के जाए। हालाँकि दुनिया ये बेवफा है, ज़िंदगी बेवफा है, नहीं मालूम किस मौके पर दामन छुड़ा दे। इसलिए कि दुनिया में भरोसा नहीं है कब इंसान दुनिया से चला जाए। मौत एक हकीकत है, इसलिए कहा गया कि ज़िंदगी जो मौत दुनिया की है ये बेवफा है, मौत बावफा है, इंसान की मौत बावफा है। इसलिए उसकी फिक्र करनी चाहिए हमेशा, तनबे रहे कि इंसान को दुनिया से जाने के बाद क्या करना है। जाना तो है, और यही है कि देखिए तौर पर करूँ, दुनिया से इंसान जाता है तो क्या ले जाता है, सब कुछ छोड़ के जाता है। इसलिए जब मौत का वक्त आता है, फरिश्ते पूछते हैं कि क्या लाया, दुनिया वाले पूछते हैं क्या छोड़ा। तो यही तो बात है कि जहाँ पर इंसान की सोचना है, फिक्र करनी है कि भाई क्या छोड़ना है, क्या ले जाना है। हकीकत तो यह है कि अच्छे किरदार और अमल को छोड़ के जाना है, अखलाक और किरदार को छोड़ के जाना है, मोहब्बतों को छोड़ के जाना है, ताकि मौला कायनात इरशाद फरमाया है दुनिया में तुम ऐसी ज़िंदगी बसर करो कि लोग तुमसे दोबारा मिलने का इश्तियाक रखे, ख्वाहिश करें मिलने की, और दुनिया से चले जाओ तो अच्छे नाम से याद करें। इसीलिए कहा कि दुनिया में अच्छे किरदार और अमल के साथ, चार दिन की दुनिया है, नहीं मालूम कब जाना है, तो ले जाना क्या है, ईमान और अमल को ले जाना है।
दुनिया से इंसान कुछ नहीं ले जाता सिवाय अपने ईमान और अमल के, वही आखिरत में काम आने वाला है। तो ये साथ जाने के लिए ईमान और अमल का मरकज़ अगर है अहले बैत अलैहिस्सलाम है, फिर इसके साथ ज़ात गिरामी मौलाए कायनात अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम सलवात भी बस। अर्ज करूँ कि जहाँ पर मौत तो बाहर लाएगी, लेकिन मोमिन के लिए मकसद अर्ज किया हूँ ये बात का, मोमिन के लिए मौत एक हसीन लम्हा है मोमिन की ज़िंदगी का। ज़िंदगी कैसे भी गुजर जाए इंसान की, लेकिन मौत हसीन है। इसलिए हसीन है कि जिसकी मोहब्बत में ज़िंदगी गुजार रहा है, जिसका जिक्र करता है, जिसके इश्तियाक में जाने की तमन्ना है, जिसकी ज़ियारत की आरज़ू है, मौत वो मौका फराहम करती है। यानी मौत के लम्हे में ये होता है कि जहाँ पर इंसान के लिए जिसकी तमन्ना है वो मौलाए कायनात सराहनत तशरीफ़ लाते हैं, मौला की ज़ियारत होती है। इसलिए हसीन इसलिए अर्ज़ किया कि देखिए इंसान की ज़िंदगी का मकसद इबादत है। माँ खलक तो जिन्नो इंसा अल्लाह लियाबुदून, हमने जिन्नों को नहीं खलक किया मगर इबादत के लिए। अब इबादत है कई गोश, इबादत के जो कई रुख हैं, लेकिन इसमें इबादत के कई हिस्से हैं। मगर इसमें इबादत में जो मरकज़ियत हासिल हुई है वो इबादत ये है कि हुब अलीम इबादा, ज़िक्र अलीन इबादा, अलवजह अलीन इबादा, यानि अली की मोहब्बत इबादत है, अली का जिक्र करना इबादत है, अली का चेहरा देखना इबादत है। अब यहाँ पर देखिए इंसान ज़िंदगी जो गुजार रहा है तो दोनों इबादतें हो रही, अली का जिक्र भी हो रहा है, अली से मोहब्बत भी है, मगर एक हदीस पर अभी अमल नहीं हो रहा है कि अली का चेहरा देखना इबादत है। तो कहा मौला के मामले में कोई महरूमी नहीं है, नाकामी नहीं है। जब तक कि इस हदीस पर अमल नहीं करेगा मोमिन दुनिया से जा ही नहीं सकता। इसलिए हसीन लम्हा ये है कि मौत का मौका होता है, देखिए आप यही तो होता है कि जहाँ दुनिया से जाने वाला बड़ी हसरत से देखता है कौन है जो मेरी मदद करेगा। दायरे के अतीबिया है तो मजबूर है, दौलत है तो मजबूर है, चाहने वाले तो मजबूर है, औलाद है तो मजबूर है, हर रिश्ता मजबूर हो जाता है। जो दुनिया से जाने वाला सर देखता है कौन मेरी मदद करेगा, क्या किसके अब इख्तियार में नहीं है। ऐसे मौके पर सराहने से आवाज़ आती है दुनिया से जाने वाले ना घबरा, तेरा मुश्किल कुछ तेरे सराहने आ गया। यही बात तो है कि दुनिया का इख्तियार जब ख़त्म हो जाता है और मेरे मौला का इख्तियार चलता है। अब देखिए मैंने कहा कि मौत हसीन है, जब मौला से सराहने आ जाए तो मौत की तकलीफ़ का क्या एहसास होगा, दुनिया के छोड़ने का क्या रंज होगा। हासिल ज़िंदगी जो है मौला उन तक हम पहुंच गए हैं, असल मकसद हयात यही कि मौला के जमाने पहुंच जाए। फिर इसके साथ देखिए इबिया बारा समात सुनाते कुरान में इसका जिक्र आया है कि जहाँ पर मोहब्बत होती है हुस्न होता है, मोहब्बत में असर अजियत का एहसास नहीं होता है। जनाब यूसुफ़ को जुलेखा की सहेलियों ने देखा, फल काटे उंगलियाँ कटी खून बहा, अजियत का एहसास नहीं हुआ। यानि हुस्न में मोहब्बत में असर होता है, अजियत का एहसास नहीं होता। तो ज़ाहिर है कि जब यूसुफ को देख के जुलेखा की सहेलियों ने अपनी उंगलियाँ काट ली मगर अजियत का एहसास नहीं हुआ, तो फ़ख्र सुज में साफ सराह नहीं होगा तो अजियत का एहसास क्या होगा। सलाम भिजवा इस तरह हसीन मंजिल होती है जहाँ इंसान जाता है दुनिया से तो मौलाए कायनात सराहने होते हैं, इससे बड़े कैसी लम्हा क्या होगा। तो ये भी देखिए ये हमारा मुकद्दर है कि दुनिया से कोई मोमिन जाता ही नहीं जब तक कि तौबा किया ना हो, तायब जाता है, जन्नत में अपना मुकाम देख लेता है, गुबा से कुछ खा लेता है, जामे कौसर से कौसर जामे कौसर पीता है, इस तरीके से दुनिया से जाता है कि जहाँ पर उसको कोई रज नहीं होता, गम नहीं होता। इसलिए गुनाहों से पाक जाता है मोमिन, क्यों, इसलिए कि मौला की विलायत साथ होती है। तो दुनिया ही में इंसान के लिए कफ़ारा हो जाता है गुनाहों का, दुनिया से उठता है तो पाक उठता है। यही तो फजीलत है मौला की विलायत की, असर है मौला की विलायत का, ये सबर है मौला की विलायत का, ये नेमत अजमा है। इसके ज़रिए से मोमिन दुनिया से जाता है तो पाक हो जाता है, गुनाहों से पाक उठ जाता है, तायब होकर जाता है। इसलिए मोमिन के लिए कहा गया कि मा ताला मोहम्मद शहीदा, मोमिन दुनिया से जा रहा है तो शहीद की मंजिल पर जा रहा है। अब यहाँ पर देखिए मौलाए कायनात की फजाइल का जिक्र करने के लिए ख्वाहिश की गई थी, तो यहाँ पर रस करूँ कि मौलाए कायनात जब सराहने आते हैं तो ज़ाहिर है कहाँ कहाँ मौला काम आते हैं। रस किया कि दुनिया के सब पर इख्तियार ख़त्म हो जाता है, लेकिन हर मंजिल पर जहाँ ज़रूरत पड़ती है मौला आते हैं। इसलिए कहा कि ज़िंदगी में जहाँ कनी में हब्र में रोज़ हश हैदर सफदर पर इमदाद आती रहे, हुब हैदर की सरहद पर मिल गई जन्नत मुझे, नाम इसियाँ मेरा उसी सुनाते ही रहे, हर मंजिल पर मौला आते हैं। फिर देखिए मोमिन की मोहब्बत का आलम यह होता है कि जहाँ अली की मोहब्बत सबसे बड़ी अजीम नेमत है दुनिया में। इसलिए शायर ने कहा कि यूँ तो मिलने को जहाँ में
सैकड़ों रहबर मिले, है खुशा किस्मत जो रहबर नफ्स पैगंबर मिले। फिर इसके बाद मौलाए कायनात की नज़र को बताया कि तलवार की अज़मत क्या है, कि जब बताया कि तेग थी मासूम की मासूमियत का था लिहाज, रुक गई आकर जो ही जिब्रील के शहर पर मिले। इसके बाद शायर ने कहा, इतना खूबसूरत शेर ने कहा कि मोमिन का कमर लेकर कहाँ जाता है, क्या मंजिल है मोमिन के लिए, का खुल्द में फिरता हुआ कौसर पर जब पहुँचा सईद, खुल्द में फिरता हुआ कौसर पर जब पहुँचा सईद, पांच गुल बारह मकान चौदह उसे सागर मिले। ये मंजिल है मोमिन है, जहाँ राहत ही राहत इंसान के लिए है, और शर्त यह है कि मौलाए कायनात मोहब्बत के साथ हो। अब यहाँ पर ही मैं जिसे वर्ष किया हूँ कि मौला का इख्तियार क्या है, हर मरने वाले के सराहने आते हैं तो ताजुब की बात नहीं है, इसलिए कि मौला के लिए कहा कि पूरी किताब का इल्म मौला के पास, पूरी किताब का इल्म है, इसलिए खुल कफा बिल्लाह शहीदम बैनी किताब की कहा कि जो आयत मौजूद है पूरा कुरान फरमाता है परवरदिगार मेरे हबीब, अगर कुफार कुरैश आपकी अगर रिसालत की इनकार करते हैं, आपकी रिसालत का इनकार करते हैं, तो इस फिक्र की बात नहीं है, वो मुनकर बनते हैं आपको नहीं मानते हैं, तो इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है, कोई गम की बात नहीं है, आप रंजीदा ना हो, इसलिए कि आपकी रिसालत की गवाही के लिए अल्लाह काफ़ी है और वो काफ़ी है जिसके बाद पूरी किताब फैल है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ ये आयत मुबारक आई है, इसके लिए मौलाए कायनात सवाल किया गया, मौला खुदावंद आलम ने आपको बेशुमार फ़ज़ाइल से नवाजा है, ऐसी कौन सी फजीलत जो आपके हिस्से में नहीं आई है, आप किस फजीलत पर फ़ज़्ल करते हैं। तो जब सवाल किया गया तो मौला ने शब हिजरत का जिक्र नहीं किया जहाँ नफ्स को ख़रीदा गया है, रज़ा हासिल की गई है, शब मेराज का जिक्र नहीं किया, आयत थीर का जिक्र नहीं किया, मुबाहले का जिक्र नहीं किया, कहाँ कहाँ फजीलत मौलाए कायनात की है, न खैबर का जिक्र है, न खंदक का जिक्र है, किसी फजीलत का जिक्र नहीं किया। कहा मुझे इस फजीलत पर नाज है कि खुदावंद आलम ने, ये देखिए मुकाम देखिए, जब गवाही होती है तो बराबर की गवाही होती है, दो आदिल बराबर होना पड़ता है, मर्तबा होना पड़ता है, अब यह आयत में है, अब हम खुशी तक कोई मतलब नहीं दे सकता, खुदा खुद कह रहा है कि मैं काफ़ी हूँ, वो काफ़ी है जिसके बाद पूरी किताब का इल्म, यानी खुदा अपने साथ किस गवाही का जिक्र कर रहा, बराबर का दो गवाह होना, ये मंजिलत मौलाए कायनात है। इसलिए मौला ने कहा कि मुझे इस बात पर फ़ख्र है कि खुदा मंद आलम ने अपनी गवाही के साथ मेरी गवाही का जिक्र किया, हज़रत मौलाए कायनात। तो पूरी किताब अब यहाँ पर देखिए, तर्जुमा करने वाले गुस्सुख करते रहे, लेकिन वो का जिक्र ये है कि जब खुदा ने कहा मैं काफ़ी हूँ, वो काफ़ी है इसका पूरी किताब का इल्म। अब कौन है वो नाम नहीं दिया, कई नए नाम कई होते हैं, औसाफ़ को देखा जाए तो मौलाए कायनात, ज़िंदगी को देखा जाए तो जहाँ पर मौला का दावा करे, कोई कायनात में कोई दावा करने वाला नहीं मिला। इसलिए देखिए दुनिया में दावे करने वाले बहुत से थे जिन्होंने नबूवत का दावा भी किया, इमामत का दावा भी किया, हद हो गई खुदाई का दावा कर दिया, पर किसी में जुरत नहीं हुई कि मसनद इल्म पर बैठ कर ये ऐलान करे कि सलूनी सलूनी कबल हम तकदूनी, जो चाहे मुझसे पूछो, ये इल्म की मंजिल थी। इसलिए पूरी किताब का इल्म ज़ाती गिरा मौलाए कायनात में था, इसे दावा किया। इसलिए आपने हमेशा कहते थे कि जो आए अगर तो पहले तौरीद और तौरत वाले आएँ तो औरत से उनका फैसला करो, इंजील वाले आए तो उनसे उनका फैसला करो, कुरान वाले आए तो मैं उनका उससे फैसला करूँ। ये मौलाए कायनात इल्म था। इसलिए देखिए जितना इल्म होता है उतना इख्तियार होता है। मुख्तसर पर अर्ज़ करूँ फ़ज़ाइल के लिए, बात यह है कि जनाब सुलेमान पैगंबर जो थे उनके वज़ीर आसिम ने बरखिया जहाँ पर सवाल हुआ था कि कौन है मेरे दरबार में जो जल्द से जल्द तख्त बिलकिस को मुल्क सबात से मेरे दरबार में हाजिर करे, तो जिन्हों के सरदार ने उठ के कहा इतनी इजाज़त हो इतना वक्त दें आप, आपका दरबार अभी बर्खास्त भी ना होगा कि हम तख्त बिलकिस को आपके दरबार में हाजिर कर दें। जनाब सुलेमान पैगंबर ने कहा इससे जल कौन ला सकता है, तो आपके वज़ीर आसिम ने बरखिया उठे कहा मुझे इजाज़त हो अभी आपकी पलक चबकने ना पाएगी, चश्मे जदन में तख्त बिलकिस को मुल्क सबात से आपके दरबार में हाजिर कर दूँगा। तो मैं कहूँगा भाई ये दावा कैसे कर लिया आप, इतना अख्तियार आप कहाँ से मिल गया। तो उन्होंने कहा कि खुदावंद आलम मुझे अपने कुरान से कुछ इल्म दिया, मिनल इल्म कहा है, मिनल किताब कहा है, अल्लाह ने अपने कुछ इल्म दिया। जनाब बरख़े आसिम बरख़िया ने कहा अल्लाह ने अपनी किताब से मुझे कुछ इल्म दिया है। अब यहाँ से आप मुलाहिज़ा फरमाए कि जिसे अल्लाह ने अपनी किताब से कुछ इल्म दिया उसका इख्तियार ये है
कि चश्मे ज़दन में तख्ते बिल्किस को उनके सभा से सलमा सलेमान के दरबार में हाजिर कर दें। अब अंदाज़ा लगाए कि जब पूरी किताब का इल्म मिला हो, जिसे पूरी किताब का इल्म, उसका इख्तियार क्या होगा, उसका तसरफ़ क्या होगा। इसलिए मैं अक्सर किया, देखिए इसलिए इंसान के लिए अब कोई एतराज़ का मौका नहीं रहता कि अली कि ये कैसा हुआ, वो कैसा हुआ, कैसे सराहने आ गए, कैसे आलम को पत्थर में गाड़ दिया, कैसे तख्त, कैसे जो अपने किले खैबर को उखाड़ दिया, कैसे चश्मे ज़दन खैबर में आ गए, एक मुकाम एक ही वक्त में 40 मुकाम पर आ गए। इसमें हैरत की बात नहीं है, इसलिए कि देखिए पूरी किताब का इनकी इसकी बात है, इसलिए अब हैरत नहीं है। अगर मौलाए कायनात खाने काबा में तशरीफ़ लाए तो अगर 3 दिन मेहमान रहे तो हैरत क्या है। अगर मौला ये कायनात के लिए आगोश रिसालत में आने के बाद अगर चारों किताबों की तिलावत करें तो हैरत क्या है। अगर गहवारे में आकर अजदर के टुकड़े कर दें तो हैरत क्या है। चश्मे ज़दन में खैबर से मदीने से खैबर में आ जाए तो हैरत क्या है। अलम को पत्थर में गाड़ दे तो हैरत क्या है। दो उंगलियों से दर खैबर उखाड़ दे तो हैरत क्या है। मरब को पछाड़ दे तो हैरत क्या है। सितारे को दर पे बुला ले तो हैरत क्या है। अगर सूरज को पलटा दे तो हैरत क्या है। एक ही मुकाम एक ही वक्त में 40 मुकाम पहुँच जाए तो क्या मुकाम हैरत क्या है। नहीं यही नहीं, हर मरने वाले के सराहने आ जाए तो हैरत क्या है। खबर में आके सहारा दे दे तो हैरत क्या है। जो पूरी किताब का इल्म जिसके पास है, कुल कफा बिल्लाह शहीद किताब, इसका पूरी किताब का इल्म जिसके पास है उसका इख्तियार ये है। अब हैरत की बात नहीं है, इसलिए अजीम सहारा हमारे लिए मुश्किल कुशाई का तो मौला कायनात का है। इसलिए ज़िंदगी के बाद जो हसीन ज़िंदगी मिलती है मौला के जवार में मुमिन जाता है। इससे बढ़ के इंसान की कामयाबी क्या है। कामयाबी यही है इंसान के लिए कि जहाँ मौला के रास्ते पर हो, मौला की इत्तबा के साथ हो, ये मोहब्बत के साथ हो। इसलिए मौला कायनात ने वो मौके पर फरमाया जहाँ पर मौला के सर पर ज़रबत लगी है और आपका तरशिगाफ्ता हुआ है और आपके रेश मुबारक खून से रंगीन हुई है, ऐसे मौके पर मस्जिद की खाक को उठा के सर पर डालते हुए कहते हैं वल्लाह फसल रब्बिल काबा, रब काबा की कसम अली कामयाब है। ये ऐलान क्या है, मौला तो कामयाब ही है, दुनिया के लिए पैगाम दे रहे हैं। जो अली के रास्ते पर रहेगा कामयाब उसके हिस्से में, कामयाबी अली के रास्ते पर है, हुसैन के रास्ते पर है। फिर देखिए आप, ये हमारे लिए बड़ा सहारा है। मौत तो आने वाली, लेकिन यही कि अहले बैत की मोहब्बत दुनिया से जाए इंसान तो कामयाब भी है, शहीद भी है, और आज मंजिल पर सहारा मौला कायनात का मिलता है। ठीक है, मिलता है मौला कायनात का मिलता है। इसलिए देखिए जहाँ मैंने अपील किया कि नज़ा के मौके पर कोई साथ नहीं आता सिवाय मौला कायनात के, वैसे ही कब्र की मंजिल जो सबसे बड़ी कठिन मंजिल होती है, यहाँ पर देखिए आप जब लोग दफन करके चले जाते हैं, ये तो कहा कोई रुकता नहीं है, तना छोड़ के जाते हैं। शायर ने कहा दबा के खबर में सब चल दिए जुबाना सलाम, ज़रा सी देर में क्या हो गया ज़माना, सब रुक मुड़ के चले जाते हैं लेकिन मौला नहीं जाते। मौला सराहने मौजूद होते हैं सहारा देने के लिए। जब मलकुल मौत आते हैं, जब बशीर आते हैं हमारे लिए है, तो वो सवाल करते हैं। बात ये रिवायतों में मिलता है कि जब तलखीन पढ़ी जाती है तो फरिश्ते कहते हैं क्या पूछना है, तलखीन पढ़ी जाती है, अगर आ भी जाए तो मौला सराहने होते हैं। जब सवालात होते हैं हर सवाल का जवाब मौला देते हैं, बता तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारी किताब क्या है, तुम्हारा क़िबला क्या है, तुम्हारा दीन क्या है, तमाम सवालात होते हैं, तुम्हारे रसूल कौन है। सवाल ये है कि जहाँ फरिश्ते सवाल करते हैं मोमिन से पहले मौला जवाब देते हैं, लेकिन इसके बाद जब सवाल होता है बताओ तुम्हारा इमाम कौन है, इस मौके पर मौला खामोश हो जाते हैं। इसलिए इम्तहान की मंजिल होती है। मैं मौला मोमिन तड़प ही कहता भाई किसके मुतालिक पूछ रहे हो, मेरा मौला तो सराहने खड़ा हुआ है। इस तरह जब उसके बाद सवाल होता है बताओ तुम्हारा दूसरा इमाम कौन है, तो कहा हसन मुश्तबा है। फिर पूछा गया तुम्हारा तीसरा इमाम कौन है, तो तीसरे इमाम का नाम ज़बान पर आता है हाय मुजल्म करबला हुसैन इब्ने अली। बेख्तियार मोमिन तड़प जाता है, अपनी गुरबत के साथ हुसैन की गुरबत निगाहों के सामने आ जाती है। मोमिन तड़प के रोता है, अली रो रहे हैं खबर में, पुलिस हुसैन हो रही है। हाँ आज़ादारा हुसैन, ज़िंदगी में हमेशा मौला का सहारा है, मौत से गम के मौके पर हुसैन का सहारा है। हर एक को सहारा मिलता है हुसैन के गम से, यही सबब था हुसैन इब्ने अली सहारा दिया है। जब सैयद सज्जाद के सराहने आए तो कहा वलदी कैद शाम से छूट के मदीने जाना तो मेरे शियों को मेरा सलाम कहना, उनसे कहना कि शर्त मोहब्बत ये है, जब पानी पीना तो हमारी प्यास को याद कर लेना, किसी गरीब को देखना तो हमारी गुरबत को याद कर लेना। इसके बाद कहा मैंने तुम्हें सो बहुत याद किया कि जब मैं अपने लाल अली अजगर के लिए सवाल याद कर रहा था, काश तुम होते मेरी गुरबत को देखते। हाँ आज़ादारा हुसैन, इसके बाद कहा
फिर चाहने वालों से कहना कि ये कहना कि देखो ठंडा पानी पीना तो मेरी प्यास को याद करना, उसका जुमला कहा किसी गरीब को देखना तो मेरी गुरबत को याद, कायनात में हुसैन जैसा कोई प्यासा है न हुसैन जैसा कोई गरीब है। प्यास का यह आलम है, देखिए प्यास के लिए कहा गया है इंसान के दिल पर जितने गम ज़्यादा होते हैं, इंसान जितना गम ज़्यादा होता है उतनी प्यास ज़्यादा होती है, जब ज़ख्म बढ़ते हैं तो प्यास ज़्यादा होती है। हुसैन इब्ने अली के कितना दाग दिल पर है, इतने गम है, फिर ज़ख्म की का आलम है, कोई ऐसा ऐसा नहीं जो ज़ख्म ना हो, इतना ज़ख्मी इमाम कैसे प्यासा इमाम है। लिखा पानी पीना तो प्यास को याद कर देना, तो गुरबत का आलम यह है कि जहाँ खुद हुसैन ने चाहने वालों के लाशों को उठाया है, अब्बास के सराहाने आए हैं, अली असगर के सिर पर दर्द किया है, तमाम मुकामात से हुसैन गुजरे हैं, लेकिन एक मुकाम का जिक्र करूँ जहाँ गुरबत की इंतहा है, जवान बेटे के सराहाने हुसैन खड़े। क्या आलम है कि जहाँ तमाम कलायक मौजूद है करबला के मैदान में, अम्बिया है, औसिया है, मलाइका है, तमाम मखलूक है, तमाम कलायक देख रहे हैं हुसैन किस इम्तहान की मंजिल से गुजर रहे हैं। आलम यह था जब बेटे के सराहाने पहुँचे का आवाज़ दिया, वलदी उठो हुसैन आया है, मेरे लाल आवाज़ हुसैन आया है। अली अकबर को जवाब नहीं दिया, मोहब्बत का आलम यह था। अली अकबर को नुकसान पर अपना नुकसान रख दिया, हुसैन ने अपना नुकसान, अली अकबर सारे पर देखा वलदी उठो हुसैन आया मेरे लाल। इसके बाद उठे मेरा बेटा जवाब नहीं दे रहा, क्योंकि इमाम अबस कलाम नहीं करते, जानते हैं कि मेरा बेटा सुन रहा है तो जवाब नहीं दे रहा। तड़प गए हुसैन, क्या करब है अली अकबर के लिए, नहीं मालूम क्या तकलीफ़ है, बेटा जवाब नहीं दे सक रहा है। बैठ उठ के बैठ गए, अजीब आलम था इस तरह आपका मौला हुसैन का, तरह चौरी तरह चारों तरफ देखा कोई नासर मददगार नहीं है। एक मरतबा नहीं मालूम क्या याद आया, बेटे के बराबर लेट गए, मतलब ये था कि बाजू बराबर का लाल है। फिर उठ के बैठे, अब उसके बाद बड़े गौर से अली अकबर के चेहरे को देखा और निगाह आहिस्ता आहिस्ता अली अकबर के चेहरे पर जाके रुक गई। क्या देखा, अली अकबर ने अपने चांद से हाथ सीने पर रखे हैं, खून रस रस के निकल रहा है। हुसैन ने चाहा कि हाथों को हटाएं, इस आलम में भी अली अकबर ने अपने हाथों को मजबूती से सीने पर रख लिया, यही ख्याल से कि बाबा मेरे ज़ख्म को ना देखे। आज़ादारों क्या करें, हुसैन एक मरतबा दोनों घुटने ज़मीन पर टेके आस्तीनों को उल्टा और एक मरतबा एहसास से अली अकबर के सीने पर हाथ रखने के अली अकबर के हाथों को हटाया सीने से, क्या मंजर देखा, हाय सीने पे मर्ची का फल है, ये सबब था कि ये तड़प रहे हैं। अब क्या करें हुसैन, कैसे इस विकल्प को दूर किया जाए। एक मरतबा आहिस्ता से मर्ची के फल को थामा और एक मरतबा नहीं मालूम क्या याद आया, रजब का रुख किया, कहा बाबा बाबा दरे खैबर को उखाड़ना आसान था लेकिन अली अकबर के सीने से मर्ची का फल निकालना मुश्किल है। ये कह के बिस्मिल्लाह रसूलिल्लाह, ये कह के मर्ची का फल खींचा, इसके साथ अली अकबर के सीने से खून बहने लगा। हुसैन ने अली अकबर को सीने से लगा लिया, रुखसारे पर रुखसारा रखा, इस आलम में अली अकबर ने आंखें खोली। इसके बाद भी बाबा की गुरबत का इतना ख्याल है, कहा बाबा आपको याद है ना मेरी वसीयत, देखो आप मेरा लाशा ना ले जाना, मेरी माँ ये मंजर नहीं देख सकेगी। हाँ आलम यह था हुसैन के लिए कि अली अकबर के सीने पर सीना लगाए हुए, उत्साह पर उत्साह रखे हुए आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते जा रहे हैं, कभी आसमान की तरफ देखते हैं, कभी अली अकबर के चेहरे को देखते हैं। यह आलम यह था कि तमाम अंबिया उसिया देख रहे हैं। एक मरतबा क़ियामत गुजरी, अली अकबर ने अगड़ाई ली, हुसैन ने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, आए अली अकबर ने दम तोड़ दिया। हुसैन ने अली अकबर का लाश ज़मीन करबला पर रखा, अम्बिया ने फरियाद की, परवरदिगारा हमसे मंजर नहीं देखा जाता, हाय ज़ईब बाप के सामने कड़ियल जवान का दम निकल रहा है, हुसैन देख रहे हैं कायनात टूट रही है, ये गुरबत हुसैन की इंतहाई है कि अब लाशा कैसे क़याम में उसे तक ले जाया जाए। एक मरतबा बच्चों को देखा, कहा बच्चों आओ अली अकबर को सहारा दो, क़याम में हुसैनी से छोटे छोटे बच्चे बरामद हुए, अली अकबर के लाशे को सहारा दिया, हुसैन मातम करते हुए चले। आज़ादारान हुसैन मैंने कह दिया, आपने सुन लिया, दुनिया में फ़ायदा क्या है, तरीका क्या है, कोई जनाजा रखा भी हो बच्चे किस सबब से करीब ही आ जाएं तो बच्चों को समझा के जुदा किया जाता है, बच्चों को लाशों पर नहीं लाया जाता, जनाजों पर नहीं लाया जाता। हाय रे हुसैन की गुरबत, बच्चों से कह रहे हैं आओ बच्चों अली अकबर का लाशा ले चलो, वाह गुरबत वाह अली अकबर वाह हुसैन अल्लाह लानतुल्लाह कुम ज़ालिमी सहालहुम लज़ीना ज़लमिया
من خربی الخرم پروردگار آج کل ذکر قبول فرما اس مجلس کا ثواب مخصوص ممکن کے لیے حاضرین کے پروردگار دین مخاطب کو بھرنا ان کو ہم نہ جیسے حسین کی دنیا میں جو کرونا وائرس کی وبا پھیلی پروردگار جلد سے جلد باغ کے چاند بلا جلد سے جلد اس دنیا سے مٹا دے پروردگار اسے نابود کر دے اور جو اس وبا میں متاثر ہوئے ہیں ان جلد سے نجات عطا فرما سید کامل عطا فرما ان کو ہم نہ جیسے حسین کے امام زمانہ کے تاجل فرما ان کے ساتھ حضرات سے معروض کرپات یہاں سے محترم جناب جہانگیر علی صاحب ابن عبداللطیف صاحب کے لیے السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المومنین سید الوسین، السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا سید النساء العالمین، السلام علیکم یا جمیع شہداء کربلا خصوصا سیدی و مولائی ابو الفضل العباس ابن امیر المومنین ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا غریب الغربا، السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیکم یا ابو الحسن یا علی ابن موسیٰ رضا، السلام علیکم یا شمس الشموس، السلام علیکم یا انیس النفوس بعزتوس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا نور اللہ، السلام علیکم یا حجت اللہ، السلام علیکم یا صاحب الرس والزمان، الامان الامان الامان، شریک القرآن امام الانس والجان، اجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ تعالی مخرجک وظهورک ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ایک سورہ فاتحہ سے مرحوم جہانگیر علی ابن عبداللطیف خان کی روح کشاد فرمائی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياك نعبد و اياك نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد۔ اس سورہ فاتحہ کا ثواب مرحوم میرے عزیز بھائی جہانگیر بھائی جہانگیر علی ابن عبداللطیف کی روح کو شاد فرمائی، اللهم صل على محمد وآل محمد۔